क्या आपने कभी सोचा है कि एरोप्लेन के इंजन पर ये स्पाइरल डिजाइन क्यों बने होते हैं? दरअसल एयरपोर्ट स्टाफ के लोग प्लेन के आसपास जमीन पर घूमते रहते हैं और जब इंजन तेजी से घूमना स्टार्ट होता है तो ये हवा के साथ साथ सामने वाले इंसान को भी अंदर खींच कर मार सकता है, क्योंकि जब इंजन का पंखा घूमता है तो रात में दिखाई नहीं देता है कि ये घूम रहा है। इसीलिए इंजन के बीच में ऐसे अलग अलग डिजाइन बनाए जाते हैं ताकि रात में स्टाफ के लोग ऐसे इंजन स्टार्ट होते ही इस डिजाइन को घूमता हुआ देखकर समझ जाए कि जल्दी से वहां से दूर हो जाए। ऐसे ही इंटरेस्टिंग साइंस वीडियोस के लिए पेज को फॉलो करें।